3,25,000 का प्राइस रखा गया है। ये तलवंडी साबो में ट्रैक्टर मंडी के अंदर हर बुधवार को मंडी लगती है, उस मंडी के अंदर ये ट्रैक्टर खड़ा है। इस वीडियो में इस ट्रैक्टर का मैं ओवरव्यू दिखाऊंगा आपको। जैसा कि हम फ्रंट टायर की बात करें, ये कम से कम भी 80% टायर बचा हुआ। फ्रंट एक्सल तो इसका एडजस्टेबल है, और इधर ये हाइड्रोलिक पंप और पावर स्टीयरिंग के साथ में ट्रैक्टर है। पावर स्टीयरिंग पंप, ये इधर अपना प्लेटफॉर्म फाइबर की इसकी जो ऑयल डीजल ऑयल टैंक है। साइड शिफ्ट गियर बॉक्स लिफ्टोमेटिक के साथ में ट्रैक्टर है। अगर मीटर की बात करें तो ये मीटर ट्रैक्टर का, ये हैंड वाली रेस और AFD गियर शिफ्टिंग के साथ में ट्रैक्टर है। और पिछले व्हील में इसका वेट भी दिया गया है 13.628 का टायर है इसका, जो कि 50% टायर बचा हुआ अभी। और ये बैक एंड इसका काफ़ी अच्छा बैक एंड के साथ न्यू हॉलैंड एग्रीकल्चर ट्रैक्टर। और इधर से ये आपको ओवरव्यू दिखा रहा हूँ इस वीडियो में। ये प्लेटफॉर्म अपना न्यू हॉलैंड का, इधर से फिर ये मीटर इंडिपेंडेंट क्लच के साथ में 3 सिलेंडर ट्रैक्टर है ये। और माइको का इनलाइन पंप है, बोस कंपनी का इनलाइन पंप है, सॉरी। और ये सेफ्टी गार्ड के साथ में ट्रैक्टर है। न्यू हॉलैंड 4510 2009 मॉडल 3,25,000 का। अगर आपको प्राइस ज़्यादा लगे तो आप यहाँ के प्राइस की बार्गेनिंग कर सकते हो और अपना ट्रैक्टर खरीद सकते हो और बेच भी सकते हो। महिंद्रा 225 DI 93 मॉडल है ये, इसका 90,000 रुपये प्राइस रखा गया। तलवंडी साबो बठिंडा डिस्ट्रिक्ट के अंदर तलवंडी साबो में ये हर बुधवार को मंडी लगती है, उस मंडी के अंदर ये ट्रैक्टर है। और अगर हम इस वीडियो ट्रैक्टर का ओवरव्यू करें तो फ्रंट टायर है जो 40% बचा हुआ है। फ्रंट एक्सल का फ्लैट है मैकेनिकल स्टीयरिंग के साथ में। और ये 2 सिलेंडर ट्रैक्टर है पूरा माइको कंपनी का इनलाइन पंप है। इसके अंदर डायरेक्ट इंजेक्शन के ट्रैक्टर 225 DI। प्लेटफॉर्म इसका अपना वो महिंद्रा का दाना मैं पहचाना। इधर ये महिंद्रा का डैशबोर्ड। और अगर पिछला टायर देखें, पिछला टायर बिल्कुल ख़त्म है, 12.428 का टायर है पिछला। और ये पूरा शायद मेरे हिसाब से 25 HP का ट्रैक्टर है। बैक एंड ये इसका अपना ट्रैक्टर का। अगर हम इसकी व्हील वेस इसका डायरेक्ट इंजेक्शन दिखने का काफ़ी साफ सुथरा ट्रैक्टर लग रहा है ये। और 93 मॉडल है, 93 मॉडल है। 95,000 रुपये इसका प्राइस रखा गया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करना, वीडियो लाइक करना, शेयर करना। थैंक यू दोस्तों। ये तो 1 मिनट की भी नहीं बनाई।